तो लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा व्हाट आर वेरियस काइंड्स ऑफ ट्रांसपोर्टर प्रोटीन्स, ट्रांसपोर्टर प्रोटीन्स कैसे क्या होते हैं एंड इन व्हाट मैनर दे आर डूइंग देयर वर्क और दे आर ट्रांसपोर्टिंग दी सब्सटेंसेस, और वी हैड ऑल्सो स्टडीड देयर सेलेक्टिव नेचर एंड in what manner they are specific and in what manner they are going along the concentration gradient and against the concentration gradient. Jo kuch molecules transporter the, they were acting as a carrier protein ki tarah kaam kar rahe the, aur wo kya karte the, whenever substances were attached to them they undergo some changes, ki unke andar kuch changes aa jate the jiske karan merely they were rotating at an angle of 180 degree, यानी कि पूरा का पूरा घूम जाते थे और उस घूमने के दौरान substances को एक side से दूसरे side में drop कर देते थे. ठीक है, तो ये तो थे carrier protein and they were acting as a along a concentration gradient and this was a passive transport, no expenditure of energy was needed. Of course they were inhibited by some of the inhibitors. इसी तरह से हमने कुछ और carrier proteins देखे pores की form में या channels की form में. तो pores की form में we had studied they are made up of different kinds of proteins, जैसे कि aquaporins की हमने बात की. These were the water channels that were made up of 8 different kind of proteins. वो भी हमने study किया कि they were also acting as a passive carrier and they were moving the substances, taking the substances along the concentration. High से lower concentration gradient की तरफ ले जाते थे without expenditure of energy again. और some of the pores were present on the outer surface of plastid, mitochondria as well as in some of the bacteria. और वो भी क्या थे, एक तरह के channel like structure का काम कर रहे थे कि passage बन जाता था cell के एक तरफ से दूसरी तरफ जाने के लिए cell membrane के बीच में. ठीक है, तो ये तो थे कुछ हमारे carrier proteins and some were acting as a pump protein. और pump protein की क्या special property थी, they were acting as a as against the concentration gradient, कि जहाँ कम भी हो ना substance, कम से ज़्यादा की तरफ ले जाने में substance को help करते थे. Of course they were also specific and they were inhibited by the inhibitors and energy requirements were there for these pumps molecule. ये सब तो हमने study कर लिया. अब हम आगे चलते हैं plant water relationship. क्या होते हैं plant water relationship में, as all we know कि water is an important physiological medium for the plants, not for the plants even for the human beings. तो human beings में भी बहुत सारे enzymes जैसे कि they all act in a water medium in the same manner. तो water is a main physiological medium for the plants and it is an essential component of the plant. कि plant जो main water है plant cells में mainly क्या present होता है, water ही mainly present होता है and it makes the plant cells turgid रखता है and in proper position में रखता है. ठीक है, और maximum amount of water is present in a plant and various substances they are all dissolved in a water medium. As we know water is a universal solvent. क्यों बोलते हैं, क्योंकि maximum substances इसमें dissolve हो जाते हैं and they are carried from one place to the another place with the help of this water molecule. ठीक है, तो इस तरह से अगर हम बात करें water mineral की, तो there are बहुत सारे examples are given in NCERT. NCERT में दिए गए हैं some of the specifically whatever mention I am writing on the board. तो उसमें if we talk about the watermelon में how much percentage of water is there, near about 92% of water is there. ठीक है, and if we talk about the herbaceous plant में इतना पानी होता है कि उनका जो fresh weight होता है ना, that is merely जो fresh dry weight है उसका, तो 10 to 15%. fresh means if they are freshly cut and they are compared with their dry matter along the with the water, तो 10 to 15% तो उनका क्या होता है, dry matter होता है. ठीक है, and rest is water. I mean to say कि lots of water is present inside the plant and if we talk about the woody plant, woody की बात करें, they contain less amount of water as compared to that of herbaceous plant or herb plants or small size plant. ठीक है, तो less amount of water is in case of woody plant. ठीक है, और herbaceous में क्या होता है, या lower height plants में more amount of water
देखने को मिलता है. एंड इफ यू टॉक अबाउट द सीड जो कि हमें नजर आते हैं, इवन दे ऑल्सो कंटेन ए लिटिल अमाउंट ऑफ वाटर. ऑल दो दे अपीयर ड्राई, ऐसे लगता है कि वो ड्राई हैं, बट दे ऑल्सो कंटेन नियर अबाउट 10-15% मॉइस्चर इज ऑल्सो देयर फॉर, एंड इट इज ऑल्सो नेसेसरी फॉर द लाइफ कंडीशन ऑफ द एम्ब्रियो दैट इज प्रेजेंट इन देन. सस्टेनेंस ऑफ एम्ब्रियो की लिविंग के लिए, उसकी सस्टेनेंस के लिए, सो दैट एम्ब्रियो इज एबल टू जर्मिनेट वेन एवर सीड्स आर सोन इन साइड दी सॉइल. तो एम्ब्रियो वैसे तो इनएक्टिव फॉर्म में रहता है, बट दिस इनएक्टिव फॉर्म इज मेंटेन्ड बाय ए स्मॉल अमाउंट ऑफ वाटर. ए लिटिल बिट मॉइस्चर इज ऑल्सो नीडेड इन ड्राई सीड्स फॉर द रिटेनिंग ऑफ द ड्राई दिस एम्ब्रियो, ठीक है, सो दैट इट कैन बी जर्मिनेटेड इन प्रॉपर टाइम पीरियड. तो ये सब तो हम एग्जाम्पल देखते हैं. और मोर ओवर अगर हम बात करें ना टेरेस्ट्रियल प्लांट्स, दे एब्जॉर्ब लॉट ऑफ वाटर, इतनी ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब करते हैं, बट वट हैपन्स, ट्रांसपीरेशन इज देयर, लॉस ऑफ वाटर इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर्स फ्रॉम द लीफ सर्फेस, मैक्सिमम फ्रॉम द लीफ सर्फेस इज देयर दैट कम्स अंडर ट्रांसपीरेशन. तो ये ट्रांसपीरेशन तो हमने डिटेल में टॉपिक पढ़ना ही है इसी चैप्टर में. तो आई मीन टू से कि टेरेस्ट्रियल प्लांट्स दे एब्जॉर्ब वाटर, और कितना एब्जॉर्ब करते हैं, तो उसमें भी बहुत सारे एग्जांपल्स, सम ऑफ द एग्जांपल्स आई एम मेंशनिंग ऑन द बोर्ड. जैसे कि अगर हम बात करें, इफ यू टॉक अबाउट द कॉर्न प्लांट, ये 3 liters ऑफ वाटर इन ए डे एब्जॉर्ब करता है, लेकिन मैक्सिमम क्या हो जाता है, ट्रांसपायर हो जाता है. इसी तरह से मस्टर्ड की बात करें ना, तो मस्टर्ड प्लांट इट एब्जॉर्ब 5 liters ऑफ इट फाइव इस एब्जॉर्ब वाटर 5 times more देन इट्स बॉडी वेट, लेकिन इसमें क्या होता है, वॉट हैपन्स अगेन, मैक्सिमम ट्रांसपीरेशन इज देयर. तो वॉट इज़ ए कंक्लूजन कि वाटर इज़ ए मेजर फैक्टर और लिमिटिंग फैक्टर फॉर वेरियस फिजियोलॉजिकल, एग्रीकल्चरल एज वेल एज नेचुरल एनवायरमेंटल कंडीशंस जिसमें प्लांट ने ग्रो करना है. तो एक लिमिटिंग फैक्टर है, तो वाटर इतनी ज़्यादा एब्जॉर्बिंग पावर होने के कारण भी वाटर इज़ ए लिमिटिंग फैक्टर इन एग्रीकल्चरल प्रोसेसेस. लिमिटिंग फैक्टर एग्रीकल्चर में हमेशा पानी के बिना, इफ देयर इज इनफ ऑफ वाटर देन देयर विल बी प्रॉपर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट इन एग्रीकल्चर, ठीक है, एंड इन इवन इन नेचुरल एनवायरनमेंट. तो ये तो हो गया हमारा जनरल इंट्रोडक्टरी पार्ट, जिसमें आई वॉन्ट टू टेल यू कि कितना असेंशियल है वाटर फॉर द लिविंग बींग्स, मेनली फॉर द प्लांट्स. So we are starting with various plant water relationship through this topic. तो उसमें first of all I should tell you कि what is meant by permeability of a cell membrane. जैसे कि हमने cell membrane के through ही substances ने pass होना है, whether it is a water or another kind of solute or solvent. कोई भी solute है, यानी कि solid particle है या solvent particle है, that has all they have to cross through the cell membrane. और सेल मेम्ब्रेन की जो नेचर है वो किस तरह की है, एंड व्हाट आर वेरियस टाइप्स ऑफ सेल मेम्ब्रेन बेस्ड ऑन देयर फंक्शंस. तो ब्रॉडली स्पीकिंग दे आर डिवाइडेड इनटू 4 main parts. तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर हम बात करते हैं ना, तो इम्परमिएबल मेम्ब्रेन. इम्परमिएबल मीन्स इन विच वाटर कैन नॉट क्रॉस, नॉट एब्जॉर्ब, नॉट परमिएबल टू वाटर. वाटर इज नॉट अलाउड और एनी अदर सॉल्वेंट इज नॉट allowed to pass through this membrane. इस तरह की membrane के through water या solvent pass नहीं हो सकता. तो such kind of membrane is called the impermeable. जैसे कि हमें मालूम है stem के ऊपर जो cuticle है, that is impermeable to cuticle present on the stem. ठीक है, impermeable. But roots के ऊपर नहीं होता ना cuticle. तो cell wall is permeable. ठीक है, वो तो हम permeable के उसमें रखेंगे. और moreover tuberized endodermal cells. सुबेराइज्ड एंडोडर्मल सेल्स, ये हम रूट के केस में देखेंगे कि एंडोडर्मिस जो होती है ना, उनकी जो सेल इम्पॉर्टेंट सेल चेक पॉइंट होता है, दैट वी आर गोइंग टू स्टडी इन एनाटॉमी इन डिटेल एंड इन दिस चैप्टर वी विल बी ऑल्सो स्टडिंग. तो उसमें एंडोडर्मिस देखेंगे, उसमें सुबरिन की जो कि एक इम्पॉर्टेंट सब्सटेंस है.
अगर उस वो सब्सटेंस एंडोडर्मिस की यानी कि जो सेल्स के जो अंदर की प्लांट्स के जो इनर रूट्स की सेल्स हैं या स्टेम की सेल्स हैं तो उनमें इनर ग्राउंड टिश्यू के पार्ट की सेल्स जो इनर लिमिटेड सेल्स हैं उनमें अगर सुबेरिन की कोटिंग आ जाए तो वाटर इज नॉट अलाउड टू पास थ्रू दैट दैट एंडोडर्मल सेल्स, तो उसके लिए उस के थ्रू नहीं तो लिविंग सेल्स के थ्रू वाटर पास होता है एंड द डिटेल वी आर गोइंग टू स्टडी इन दिस चैप्टर. ठीक है, तो नेक्स्ट हम देखते हैं परमिएबिलिटी. व्हेन इट अलाउज वाटर टू पास थ्रू इट, सॉल्वेंट को, पानी को, सॉल्यूट को, किसी को भी पास होने देता है तो देन इट इज कॉल्ड द परमिएबल टू ऑल द सब्सटेंसेस. फॉर एग्जाम्पल सेल वॉल इज परमिएबल, इट इज अलाउइंग all the substances to water, to water and any other substances or solute as well as solvent to pass through them, then such a condition is known as permeable nature of the cell, जिसमें क्या होता है solute and solvent दोनों pass हो सकते हैं. Next आता है semi-permeable membrane. Semi-permeable allows solvent molecules to pass but not the solute, allows सॉल्वेंट जितने भी लिक्विड हैं उनको तो पास होने देती है लेकिन सॉल्यूट को नहीं होने देती. तो इसका एग्जांपल हम ले सकते हैं, वी कैन टेक ऑफ सेलोफेन और एग मेम्ब्रेन और पार्चमेंट मेम्ब्रेन और एक केमिकल आर्टिफिशियल मेम्ब्रेन होती है कॉपर फेरोसाइनाइड मेम्ब्रेन. ऑल दीज आर सेमी परमिएबल. सेमी परमिएबल मीन्स दे अलाउ द सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स टू पास बट नॉट द सॉल्यूट, यानी कि सॉलिड पार्टिकल्स नहीं पास होते, सॉल्वेंट पास होते हैं. लास्टली आता है सेलेक्टिवली परमिएबल और डिफरेंशियली परमिएबल मेम्ब्रेन. सेलेक्टिवली परमिएबल और डिफरेंशियली परमिएबल मेम्ब्रेन इन विच सॉल्यूट्स आर पास्ड अलोंग विद सम सॉल्वेंट. सॉल्यूट पार्टिकल्स तो होते ही हैं और सॉल्वेंट भी पास हो जाते हैं उसके साथ. तो उसके लिए सेल मेम्ब्रेन जो है, सेल के चारों तरफ की जो मेम्ब्रेन है प्लांट्स के और स्टोनोप्लास्ट वैक्यूल के चारों तरफ की जो मेम्ब्रेन होती है प्लांट में, जो बहुत बड़ा साइज का वैक्यूल होता है ना उसके चारों तरफ की जो मेम्ब्रेन है दैट इज स्टोनोप्लास्ट. और मोर ओवर सेल ऑर्गेनल्स, सेल ऑर्गेनलीज जितने भी हैं, मेजर सेल ऑर्गेनलीज प्रेजेंट इन दिस सेल, दे आर ऑल सेलेक्टिवली परमिएबल इन नेचर. ठीक है, तो इसको जानना जरूरी था बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम दीज वर्ड्स कम, वी आर एबल सेलेक्टिवली परमिएबल, सेमी परमिएबल, परमिएबल इज नेचर एंड और इम्परमिएबल इन नेचर. तो ये सब किसकी स्पेशल प्रॉपर्टीज हैं, सेल मेम्ब्रेन की. तो ये हमने माइंड में रखनी है बिफोर स्टार्टिंग ऑफ प्लांट वाटर रिलेशनशिप. अब हम देखते हैं व्हाट आर वेरियस काइंड्स ऑफ सॉल्यूशंस, कि ऐसे कौन से सॉल्यूशंस हैं सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट की कंसंट्रेशन के बेसिस पे, दैट वी सी नाउ एंड देन वी विल बी स्टार्टिंग द मेन पार्ट ऑफ दिस. सो प्लांट वाटर रिलेशनशिप में फर्स्ट ऑफ ऑल वी शुड नो व्हाट आर वेरियस काइंड ऑफ सॉल्यूशंस. तो सॉल्यूशंस के बारे में कौन कौन से सॉल्यूशंस होते हैं, तो वी शुड नो अबाउट व्हाट इज ए सॉल्यूशन इज फर्स्ट ऑफ ऑल. सॉल्यूशन इज ए टाइप ऑफ ए लिक्विड और मीडियम इन विच सॉल्यूट पार्टिकल्स आर डिवाइड आर प्रेजेंट. जैसे कि सॉल्यूशन इज मेड बाय सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट. ठीक है, एंड इफ यू टॉक अबाउट द प्योर वाटर, प्योर वाटर में देयर इज नो सॉल्यूट पार्टिकल, दैट इज व्हाई देयर इज नो प्रेशर, नो सॉल्यूट पार्टिकल एंड उसके कारण कोई भी वॉट एवर मूवमेंट ऑफ द वाटर मॉलिक्यूल्स टू मूव फ्रॉम प्योर वाटर कंडीशन टू द अदर एरिया विल बी मोर. प्योर वाटर से कम जहाँ पे प्योर वाटर होगा उसकी तरफ मूवमेंट होगी. तो वो तो सब बात की बात नहीं है. तो ये इससे पहले वी शुड नो व्हाट इज सॉल्यूशन
सॉल्यूशन किसका बना हुआ है? सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट. सॉल्यूट पार्टिकल्स क्या होते हैं? सॉलिड पार्टिकल्स, जैसे कि ज़्यादातर अगर हम कॉमनली बात करें सोडियम क्लोराइड या सुक्रोज, इनके सॉल्यूशंस होते हैं. सुक्रोज में शुगर, क्लोराइड आयन, ये सोडियम क्लोराइड इज ए कॉमन सॉल्ट. तो ये डेली रूटीन में हम सॉल्यूशंस बनाते हैं ना पानी में, या तो चीनी डिजोल्व करते हैं, सुक्रोज डिजोल्व करते हैं, या हम सॉल्ट डिजोल्व करते हैं. तो कितना अमाउंट डिजोल्व होता है तो उतना ही कंसंट्रेटेड सॉल्यूशन बनता चला जाता है. तो अब कैसे सॉल्यूशन कितना, इन व्हाट मैनर इट इज कंसंट्रेटेड और हाउ इट इज बाय हाउ मच, तो उसके लिए हमें ना व्हाट वी नीड टू कंपेयर टू सॉल्यूशंस. दो सॉल्यूशन को कंपेयर करेंगे तभी तो हमें पता लगेगा वन इज मोर कंसंट्रेटेड और वन इज हैविंग मोर काइंड मोर टाइप मोर सॉल्यूट्स एज that of solvent and another solution is having less solute as that of solvent. तो इसके लिए we should know, जैसे कि plants के अंदर if we talk about a cell, different cells that are present in plant. तो cell में cell wall, cell membrane और inside the plant cell there is a large cell vacuole present होता है. तो उसमें जो भी vacuole के अंदर cell sap होता है ना, that is acting as a type of a सॉल्यूशन. किसका काम करता है? सेल सैप. इसमें क्या होते हैं? वाटर के साथ मिनरल, वाटर प्लस मिनरल पार्टिकल्स जो होते हैं दे आर ऑल डिसॉल्व इन दिस सेल सैप. जितना भी मॉइस्चर कंटेंट है दैट इज ड्यू टू दिस वैक्यूल. तो ये तो वैक्यूल हो गया, प्लांट के हम अंदर की बात कर रहे हैं. तो मैं एक प्लांट का स्ट्रक्चर मेनली बना ही देती हूँ कि इसमें वॉट वी हैव टू डू, what we have to keep in mind if we want to talk about the plant water relationship, we should know the nature of the cell wall that is permeable in nature. Cell membrane is selectively permeable in nature, theek hai. Aur uske alawa the membrane that is surrounding the vacuole, ye jo vacuole hai uske jo tonoplast bolte hain, it is also selectively permeable in nature. ये तो हमने देखा ही था कि it is allowing some solute particle along with the solvent, यानी कि कुछ solid particles को भी आने देती है और solvent के साथ मिलकर. और cell sap क्या होता है? The liquid that is present inside the vacuole, उसको हम cell sap बोलते हैं. और cell sap में क्या होगा? Mainly water और उसके बीच में कुछ minerals dissolve होंगे. अब हमें इसको compare करना है whether what kind of a solution it is, कि ये concentrated है, strong है या less strong है. तो उसको हमें देखने के लिए we have to place this cell into a beaker, ठीक है. तो जब इसको हम beaker containing water में या किसी solution किसी दूसरे solution में डालेंगे तो we will see the movement of water. Either the water will be coming from outer to the inner medium or it will be moving from inner to the outer medium or there will be no change. तो इस तरह से we will be finding there are three main kind of a solution. किस तरह से? तो first of all if we talk about the इसमें isotonic solution की बात करें तो isotonic में if a plant cell is placed, a plant cell is placed in a solution, if a plant cell is placed in a solution when there is no movement in and out of water, the equal osmotic concentration, yani ki if a plant cell is placed in a solution having equal concentration as to that of cell sap. हमने अब क्या करना है? दो सॉल्यूशन कंपेयर हो जाएंगे ना. एक प्लांट सेल को, इसी मान लो प्लांट सेल को हमने एक बीकर में डाला, उस बीकर के अंदर ऐसा सॉल्यूशन था कि जिसमें there was no movement inside and outside, कि पानी ना तो अंदर जा रहा था ना ही बाहर जा रहा था. एंड सच वॉज सॉल्यूशन. अब इसका मतलब क्या है कि जो सेल सैप है ना, इसके अंदर का जो कंसंट्रेशन है वो जो बीकर है बाहर का सॉल्यूशन, उनकी कंसंट्रेशन बराबर है. सो दैट देयर इज नो नेट मूवमेंट फ्रॉम इनसाइड टू आउटसाइड और आउटसाइड टू इनसाइड. एंड सच ए सॉल्यूशन ऑफ इक्वल कंसंट्रेशन is called the isotonic solution. इसको हम क्या बोलते हैं? Isotonic solution. ठीक है. अब next आता है hypertonic solution. Hypertonic solution क्या होता है?
when a cell's having the when a target cell is placed inside a medium, so that water is coming out from the cell. Cell में से पानी बाहर आ जाता है, तो बाहर का medium क्या होगा? Concentrated होगा, तभी तो पानी बाहर आया, क्योंकि water has a potential to move. जहाँ पे water ज़्यादा होगा, वहाँ से कम की तरफ जाएगा. तो such a solution having more solute and less solvent and when a plant cell is placed, water comes out, from cell. Cell से जैसे कि protoplasm से बाहर आएगा, फिर vacuole से बाहर आएगा. Cell यानि कि cell sap will come out, so that cell will shrink. The cell will shrink. क्या हो जाएगी? Shrink हो जाएगी. और we can say exosmosis occur. पानी बाहर आ जाएगा ना? कहाँ से? अंदर dilute condition है, बाहर concentrated medium है. तो water will move from higher water potential, जहाँ पानी ज़्यादा होगा वहाँ से कम की तरफ आएगा. इस तरह के solution को, बाहर के solution को हम क्या बोलेंगे? Hypertonic solution, concentrated solution. Concentrated solution क्या होता है? जिसमें more amount of solute and solvent है. लेकिन कैसे पता चलेगा? जब इस solution में cell के अंदर cell को डालेंगे और cell में से पानी बाहर की तरफ आएगा, यानी कि more water is present in the cell sap as compared to that of outer medium. यहाँ पे solute particle कम है, solvent ज़्यादा है. बाहर के medium में solute ज़्यादा है, solvent कम है. तो water will come out, पानी बाहर आएगा. तो ये एक तरह के medium को हम क्या बोलते हैं? Hypertonic. और hypertonic medium कौन सा है? In hypertonic medium, the reverse occurs when a plant cell in which there is less amount of the solvent and more amount of the solute concentrated, and outer medium is dilute. Dilute means more amount of water and less amount of solute or solid particle. So is tarah ke when outer medium is dilute, when outer medium is dilute, that is less solute and more solvent, then cell will absorb water. Cell को cell के comparison में क्या होगा? बाहर की तरफ solvent ज़्यादा होगा, solute कम होगा. बाहर का medium dilute होगा, तो cell will absorb water. Cell will swell due to endosmosis. ये endosmosis, exosmosis तो हम detail में देखेंगे ही. Swell due to absorption of water. Then outer medium is what we call it, outer medium is dilute or hypertonic medium. उसको हम क्या बोलेंगे? Hypertonic medium. Resins are best example. जैसे हम resins या कुछ किशमिश पानी में soak करते हैं ना, तो resin के अंदर तो sugar solution होता है, that is concentrated, और बाहर का पानी dilute है. तो पानी, water will move from outer medium into the inside the resin, और थोड़े समय बाद हमें resin swell करे हुए नजर आते हैं. तो they are best example of किसके? Endosmosis. They are best example of the hypertonic medium, that is outer medium. बाहर का मीडियम क्या होगा? हाइपोटोनिक होगा एज कम्पेयर टू दैट ऑफ रेजिन. रेजिन में कौन सा मीडियम होगा? हाइपोटोनिक. तो इस तरह से इफ वी कम गो ऑन कंपेयरिंग ऑल ऑफ दिस टू सिस्टम्स, ओनली देन वी आर एबल टू से कि पानी कहाँ से कहाँ जाएगा, जब दो सॉल्यूशंस को कंपेयर करेंगे. तो अब हम स्टार्ट करते हैं ऑस्मोसिस. व्हाट इज ऑस्मोसिस? तो अब हम स्टार्ट करते हैं ऑस्मोसिस के बारे में. तो व्हाट इज ऑस्मोसिस? इज द मूवमेंट और डिफ्यूजन, स्पेशल टाइप ऑफ डिफ्यूजन दैट इज ऑकरिंग इनसाइड द प्लांट्स. तो ऑस्मोसिस इज ए स्पेशल टाइप ऑफ डिफ्यूजन. अभी ये ड्राई नहीं हुआ.
osmosis, special diffusion. A special diffusion or movement of water, diffusion or movement of water molecules, movement of water molecules, water molecules from higher concentration of solvent or low concentration of solute. Ya to higher concentration of solvent or low concentration of solute to the lower concentration of solvent, lower concentration of solvent or higher concentration of solute. Ya to concentration solvent ki low hogi aur solute ki jyada hogi, us taraf water move karta hai, of higher or higher concentration of solute through a differentially permeable membrane, through a differentially permeable or semi permeable membrane, jis tarah ki bhi nature hogi na uske through move karna water ka higher concentration se, yani ki high water potential se, jahan free water molecules zyada hain wahan se kam ki taraf move karta hai. Jaise if we talk about pure water, pure water mein there is no solute dissolve, to usme hum keh sakte hain ki there is no osmotic pressure. Aur osmotic pressure kya hota hai? That a pressure is generated due to the presence of solute. Aisa to ho hi nahi sakta na ki plants mein ya living beings ke andar pure water available ho cell ke andar. Kuch minerals, kuch solute particles to dissolve honge hi honge, yani ki kuch solution to bana hi hoga na cells ke andar. To wo solution kiske karan hai? It is a measure of solute particles. Theek hai, jyada solute particle hai to concentrated solution, and if the particles are less then it is a dilute solution. Theek hai, to that means ki जो osmosis का phenomena है, that is due to the presence of solute particle, कि solute particles dissolve हुए हैं, जिसके कारण एक sort of pressure is being generated, एक pressure generate हो रहा है solute particle के कारण, and so that water can comes inside them from the pure water side, यानी कि या ये हम भी कह सकते हैं कि जहाँ पे solute कम है, solvent ज़्यादा है, वहाँ से solvent they will be moving to the low concentration of solvent or more concentration of solute. या तो पानी की अगर हम concentration देखें, तो higher concentration of solvent or water molecule to the lower concentration of solvent. That's it, that is osmosis. And if we talk on the basis of solute particles, to hume kaise dekhni hai those solutions ki water kahan se move karega, jahan solute ki concentration kam hogi aur solvent ki concentration dusre particles as compared to the another solution jahan solute ki concentration jyada ho gayi aur unke beech mein separation kiski hogi, semi permeable membrane ki. Aur collectively as we know plant cell is a purely osmotic system. कैसे कि cell wall तो totally permeable है, it is allowing any kind of solute and solvent to pass through. And when water crosses it, then comes the semi-permeable membrane or cell membrane आती है, and the tonoplast. Tonoplast and the cell membrane both together decide कि what kind of solute or solvent they have to pass. दोनों की ही nature से आगे का सब्सटेंस की वाटर की मूवमेंट का पता चलेगा. ठीक है, एंड दे विल बी मूविंग इनसाइड द वैक्यूल इनसाइड ए प्लांट. ठीक है, व्हेन टू सिस्टम्स आर प्लेस्ड इन और कंपेयर्ड, जब दो सिस्टम्स को या दो सेल्स को कंपेयर करेंगे, पानी कहाँ से कहाँ जा जाएगा, हायर वाटर से लोअर वाटर साइड पे, या लो कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट से हाई कंसंट्रेशन ऑफ सॉल्यूट थ्रू ए सेल सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन. Or this osmosis is a direct measure of solute particles present inside them. तो उसके solute particle के basis पे a sort of pressure is generated inside the solution. At that pressure is called the osmotic pressure. तो osmotic pressure क्या होता है?
osmotic pressure. It is a pressure. It is a pressure generated due to the solute particle present in solute particle. ठीक है, जितना ज्यादा solute particle होगा उतना ही ज्यादा osmotic pressure develop होगा और उतना ही ज्यादा water की movement उस solution के अंदर होगी. ठीक है ना, solute particle ज्यादा होगे, solvent कम होगे तो water movement ज्यादा होगी. तो solute particle की concentration directly बताती है कि how much amount of water is going to enter inside that part. उस solution में कितना पानी enter कर रहा है. solute particles कम है तो कम करेगा, ज्यादा है तो ज्यादा करेगा. लेकिन comparison करना है हमने दो cells में. जब दो systems compare करेंगे only then we are able to know कि कहाँ पे solute की concentration ज्यादा है और कहाँ पे solvent की concentration ज्यादा है. और osmotic pressure of pure water क्या होगा, pure water का तो zero ही होगा क्योंकि कोई solute particle नहीं है. ठीक है, तो water is free to move to the other solution sites जहाँ पे solute की कुछ concentration होगी. तो osmotic pressure of pure water is zero. And if we talk about various hydrophytes, xerophytes, halophytes, तो osmotic pressure सबसे ज़्यादा किसमें होता है? It is maximum in halophytes. फिर उससे कम किसमें होता है? Mesophytes में. तो उससे कम किसमें होता है? Desert plants यानी कि xerophytes में. तो इस तरह से हम we can compare the osmotic pressure of different plants. उन different plants की osmotic pressure कैसे कर सकते हैं compare on the basis of the solute particles or the salt particles. तो osmotic pressure सबसे ज़्यादा किसमें होगा? Where it is maximum, it is highest in किसमें होगा? Osmotic pressure, osmotic pressure is found in halophytes. Maximum halophytes, there is a plant atriplex. उसमें maximum देखने को मिला है, ठीक है? और moreover, osmotic pressure सबसे ज़्यादा किसमें मिला है देखने को? Halophytes में. फिर उससे कम किसमें मिलेगा? Xerophytes में. फिर उससे कम किसमें मिलेगा? Mesophytes में. और फिर सबसे कम किसमें होगा? Hydrophytes में. तो हम compare कर सकते हैं, osmotic pressure of hydrophytes is less than mesophytes. Is less than xerophytes. And सबसे ज़्यादा is less than halophytes. Halophytes में सबसे ज़्यादा होगा. ठीक है, if we compare all of these systems, तो halophytes में सबसे ज़्यादा होगा, उससे कम xerophytes में, फिर उससे कम mesophytes में, and then फिर hydrophytes में. तो there is an experiment to know about the osmotic pressure. तो osmotic pressure के लिए एक experiment है, thistle funnel experiment, that is present in our book, जो कि book में बताया गया है. तो एक thistle funnel ली, उसमें हमने sucrose solution डाला, नीचे हमने egg membrane is a sort of semi permeable membrane, जैसे कि मैंने आपको बताया था. तो वो कैसे बनाई egg membrane, जैसे एक हमने egg ली, उसके अंदर hole किया और उसका जो liquid part है ना, उसको बाहर निकाल दिया, yolk को या albumin या yellow part जो है या white part है, albumin plus yolk all will come out. तो उसके बाद the cell egg is placed inside a dilute solution of hydrochloric acid. Hydrochloric acid में egg को थोड़ी देर के लिए रख देंगे ना, तो outer shell will dissolve, क्योंकि calcium carbonate की बनी होती है, वो HCl के साथ dissolve करके carbon dioxide की form में बाहर निकल जाती है. ये तो हमने reactions chemicals में chemistry में पढ़ी हुई है. तो उसके बाद जो white part आता है ना, that is acting as a cell membrane. उस cell membrane को thistle funnel के lower side पे डाल दिया और उसमें हमने क्या किया, सुक्रोज सॉल्यूशन डाल के एक बीकर, उस बीकर में क्या है, वाटर है, इसमें तो पानी है और इसमें सॉल्यूशन है, सुक्रोज सॉल्यूशन, यानी कि इसमें सुक्रोज है तो पानी कहाँ ज़्यादा है, बाहर की तरफ बीकर में. इट विल मूव, स्टार्ट मूविंग इनसाइड दी, क्या होगा, थिसल फनल के अंदर एंटर करेगा एंड द लेवल ऑफ वाटर विल बी राइजिंग इन द लेवल विल बी मोर इनसाइड दिस थिसल फनल. इसको इन्वर्ट करके हमने रखा हुआ है और यहाँ हमने एग मेम्ब्रेन लगाई हुई है. ठीक है ना, तो वाटर विल स्टार्ट मूविंग फ्रॉम थ्रू द सेल मेम्ब्रेन इनटू द थिसल फनल एंड द लेवल ऑफ द वाटर विल बी मोर.
अब हम क्या करेंगे, बाहर से एक ऐसा प्रेशर लगा देंगे कि इस तरह से कुछ ऐसा प्रेशर लगाएंगे जिससे एंट्री वाटर की रुक जाए, ठीक है ना। तो जब एंट्री वाटर की रुकेगी वो किसके बेसिस पे, वो हमने प्रेशर को मेजर करना है। दैट प्रेशर इज ऑल्सो कॉल्ड द ऑस्मोटिक प्रेशर। और ऑस्मोटिक प्रेशर की एक नई डेफिनेशन कैसे बनती है, इट इज द प्रेशर जनरेटेड फ्रॉम द प्रेशर अप्लाइड फ्रॉम द आउटर मीडियम टू, कहाँ पे, किस साइड पे, सॉल्यूशन साइड पे, सो दैट वाटर कैन नॉट एंटर इन साइड थ्रू दी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। और इस प्रेशर को ऑस्मोमीटर से मेजर करते हैं, ठीक है। तो वो थिसल फनल वाले एक्सपेरिमेंट में जब हमने क्या किया, पिस्टन की हेल्प से एक प्रेशर लगाया ताकि पानी अंदर मत जाए, वो जितना प्रेशर लगाया है दैट इज द मेजर ऑफ द प्रेजेंस ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल। अगर ऑस्मोटिक प्रेशर ज्यादा होगा तो सॉल्यूट पार्टिकल सुक्रोज सॉल्यूशन में ज्यादा है, सुक्रोज सॉल्यूट पार्टिकल्स आर मोर इन दिस सॉल्यूशन। इफ द ऑस्मोटिक प्रेशर इज लेस दैट मीन्स सुक्रोज पार्टिकल्स आर लेस इन नंबर, ठीक है। तो जितना भी वो प्रेशर लगाया हमने, सो दैट नो एंट्री ऑफ वाटर, कि पानी नो वाटर एंटर करे थ्रू दी सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। आई एम टेलिंग यू ने हरी, वैसे बहुत इंपॉर्टेंट है और सिंपल एक्सपेरिमेंट है, इसलिए मैं जल्दी में बता रही हूँ। आई थिंक कि देयर इज बैटरी खत्म होने जा रही है। तो इसको हमने क्या बोला कि ऑस्मोटिक प्रेशर दैट इज बीइंग अप्लाइड फ्रॉम द आउटसाइड, बाहर से लगाया, ठीक है, सो दैट देयर सो एज टू प्रिवेंट द एंट्री ऑफ वाटर थ्रू द सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। द लेवल ऑफ वाटर विल नॉट राइज, इट विल बी आउट ऑफ दिस थिसल फनल थ्रू द सेल मेम्ब्रेन टू द आउटर मीडियम। तो दैट प्रेशर विल बी द ऑस्मोटिक प्रेशर, जितना भी बाहर से लगा, और कितना लगा, जितने सॉल्यूट पार्टिकल्स थे थिसल फनल के अंदर, ठीक है। तो ये एक तरह से हम इसको रिवर्स ऑस्मोसिस का भी एग्जाम्पल कह सकते हैं। तो रिवर्स ऑस्मोसिस क्या होता है वो भी हम देखते हैं।